नमस्कार। रूसार हीलिंग्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हेल्थ से जुड़ी अलग अलग तरह की प्रॉब्लम्स के लिए आसानी से किए जाने वाले घरेलू नुस्खों की हम एक श्रृंखला शुरू करने जा रहे हैं। आज हम जिस समस्या के बारे में बात करेंगे वो है खांसी। हमें विश्वास है कि इन नुस्खों से आपकी खांसी की प्रॉब्लम से निपटने में सहायता मिलेगी। तो चलिए अब बात करते हैं सूखी खांसी के बारे में। अगर आपको सूखी खांसी हो रही है तो इसके आसान और बेहद कारगर उपचार के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है वो आसानी से आप सभी की रसोई में मिल जाएगी, और वो है प्याज। जी हाँ दोस्तों, प्याज। तो चलिए जानते हैं कि कैसे इसका इस्तेमाल किया जाए। सुझाव नंबर 1, एक मीडियम साइज़ का प्याज लीजिए और उसको कद्दूकस कर लीजिए ताकि उसका रस निकाला जा सके। अब इस रस में बराबर की मात्रा में शहद मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए, और अब इस मिश्रण को दिन में 3 से 4 बार एक छोटा चम्मच लेने से गले में खिंचाव से बहुत आराम मिलेगा और सूखी खांसी कम हो जाएगी। ख़ास तौर से सर्दियों में होने वाले खांसी और जुकाम में इससे बहुत फ़ायदा होता है। सुझाव नंबर 2, हम सभी के घरों में लौंग आसानी से मिल जाता है ना? तो कुछ लौंग लेकर उन्हें शुद्ध देसी घी में भून लें। भुने हुए लौंग को मुंह में रखकर चूसने से सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है, और नहीं तो एक लौंग को एक चुटकी नमक के साथ चबा के खाने से भी खांसी और बलगम से छुटकारा मिलता है। सुझाव नंबर 3, एक और बहुत कारगर चीज़ है जो अक्सर हमारी रसोई में होती है, वो है मुलट्ठी। दोस्तों, मुलट्ठी की चाय या काढ़ा बनाकर पीने से सूखी खांसी या रेशे बलगम वाली खांसी में बहुत लाभ मिलता है। गले में खराश हो रही हो या गला खराब हो, मुलट्ठी इन सभी में बहुत असरदार होती है। आइए जानते हैं कि इसका काढ़ा कैसे बनाया जाए। तो सबसे पहले 1/4 चम्मच मुलट्ठी पाउडर लीजिए। इसमें 1 चुटकी दालचीनी पाउडर और 4-5 तुलसी के पत्ते डालकर इस मिश्रण को 1.5 कप पानी में 5 मिनट तक उबाल लें। फिर थोड़ा ठंडा हो जाने पर इसमें 1-2 चुटकी काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच शहद मिला लें। पर कृपया ध्यान दें कि शहद और काली मिर्ची पाउडर को कभी भी ना उबालें, क्योंकि शहद को गर्म करने से उसकी सारी रोगनाशक ताकत ख़त्म हो जाएगी और काली मिर्ची पाउडर को उबालने से आपको छींकें आएंगी। सो ध्यान रखें इस बात का। बस अब इस गर्म गुनगुने काढ़े को दिन में 2-3 बार धीरे धीरे पिएं और खांसी को दूर भगाएं। हाँ, आप मुलट्ठी की चाय भी बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए एक छोटा टुकड़ा मुलट्ठी का और या फिर 3-4 चुटकी मुलट्ठी पाउडर को लेकर 1.5 कप पानी में 5 मिनट तक उबाल लें और इस गर्म मुलट्ठी चाय का मज़ा लें। शहद के साथ या बिना शहद के, जैसी आपकी मर्ज़ी। खांसी से आपको शर्तिया आराम मिलेगा। सुझाव नंबर 4, ये है भारत की स्वर्ण जड़ी बूटी और औषधि, या जिसे हमारी भारतीय रसोई की मल्लिका के तौर से जाना जाता है, जिसके बिना कोई भी भारतीय खाना मुकम्मल नहीं माना जा सकता है। जी हाँ, आपने सही पहचाना, वो है गुणकारी हल्दी, जिसे पूरी दुनिया में एक बेहतरीन एंटीसेप्टिक, एंटीवायरल, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी कैंसरस
और एक कुदरती एंटी डिप्रेसेंट के तौर से जाना जाता है। इसके इस्तेमाल से हमारे शरीर में किसी भी तरह के इन्फेक्शन से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है और हर उपचार जल्दी संभव हो जाता है। हमारे इम्यून सिस्टम को ताकतवर बनाने में हल्दी का सबसे बड़ा हाथ होता है। हल्दी का सेवन सांस लेने से जुड़ी सभी समस्याओं, ब्रोंकाइटिस और टॉन्सिलाइटिस के कारगर इलाज में भी बहुत फायदेमंद होता है। सूखी खांसी हो तो एक छोटा चम्मच हल्दी में एक छोटा चम्मच शहद, एक चुटकी काली मिर्च पाउडर अच्छे से मिलाकर चटनी बना लें और दिन में 3-4 बार इसका सेवन करें। अगर आप चाहें तो हल्दी की चाय भी बनाकर पी सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इसके लिए 1 कप उबले पानी में 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर मिलाइए और इसे कुछ मिनटों के लिए ढक के रख दीजिए और फिर कुछ देर के बाद ज़रा सा ठंडा हो जाने पर इसमें 8-10 बूंद नींबू का रस, 1 चुटकी काली मिर्ची पाउडर और स्वाद अनुसार थोड़ा शहद मिला लीजिए और गर्म गुनगुना रहते हुए ही धीरे धीरे पीजिए। अब खास जानकारी ये है कि काली मिर्ची के इस्तेमाल से हमारे खून में हल्दी आसानी से जज्ब होकर ज़्यादा कारगर और लाभकारी हो जाती है। इसीलिए हल्दी के साथ हमेशा ज़रा सी काली मिर्ची ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। सुझाव नंबर 5। दोस्तों, ये वाला सुझाव बहुत ही आसान है। करना क्या है, 1 गिलास गुनगुना पानी लीजिए, उसमें 15-20 बूंदें नींबू का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे धीरे धीरे पीजिए। इससे ना केवल गले में हो रही खराश में लाभ मिलेगा, बल्कि ये बैठे हुए गले और खांसी के लिए भी बहुत कारगर साबित होगी। है ना, बहुत आसान। सुझाव नंबर 6। दोस्तों, ये नुस्खा हर तरह की खांसी के लिए हमारे प्राचीन भारतीय पारंपरिक उपचारों में से एक है और इसके लिए आपको चाहिए 8-10 बड़े चम्मच नारियल का दूध, उसमें डालें 1 चम्मच खसखस और 1 चम्मच शहद और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इस घोल में से 1 छोटा चम्मच हर रोज़ रात में सोने से पहले लीजिए। इसके सेवन से आप पूरी रात बगैर खांसी के चैन की नींद सो सकेंगे। और दोस्तों, इसके साथ ही घरेलू नुस्खों का ये एपिसोड यहीं पर समाप्त होता है। ध्यान रहे कि आदतन हमें इस स्थिति में गर्म हर्बल ड्रिंक्स ही लेने चाहिए और कोशिश करें कि खाना भी गर्म ही खाएं। कृपया अपना बहुत सारा ध्यान रखिए और हमेशा खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। इस तरह की और अधिक वीडियोस के लिए कृपया हमारे चैनल रूसार हीलिंग्स को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। आपके हर तरह के सुझावों और आपकी प्रतिक्रिया का भी हमें इंतज़ार रहेगा। तो फिर मिलेंगे जल्दी ही घरेलू नुस्खों के एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।